भारत प्राकृतिक अजूबों से घिरा हुआ है। यहाँ की मनोरम पहाड़ियाँ, घाटियाँ, जंगल, वन्य जीवन और पहाड़ इस देश की खूबसूरती में चार चांद लगा देते हैं। भारत में कई मात्रा में हिल स्टेशन हैं, जहाँ आप शहरों के शोर शराबे से दूर कुछ समय के लिए शांति और सुखद वातावरण प्राप्त करने के लिए जा सकते हैं। तो चलिए जानते हैं भारत के लोकप्रिय और बेस्ट हिल स्टेशनों के बारे में। बीर बिल्डिंग हिल स्टेशन भारतीय हिमालय की तलहटी में चाय के बागानों और जंगलों के बीच मौजूद। बीर बिल्डिंग पैराग्लाइडिंग के साथ साथ कई एडवेंचर एक्टिविटीज़ के लिए लोकप्रिय है। ये जगह धीरे धीरे पर्यटकों के बीच बेहद पसंदीदा हिल स्टेशन बनता जा रहा है। यहाँ हर साल कई हज़ारों पर्यटक घूमने के लिए ज़रूर आते हैं। दोस्तों या फैमिली के साथ घूमने के अलावा ये जगह कपल्स के लिए एकदम परफेक्ट है। श्रीनगर हिल स्टेशन जम्मू कश्मीर शानदार प्राकृतिक सुंदरता, ऐतिहासिक पार्क और बर्फ से ढकी चोटियों के साथ श्रीनगर उत्तर भारत के सबसे बेहतरीन हिल स्टेशनों में से एक है। झेलम नदी के पास स्थित श्रीनगर जम्मू कश्मीर का बेहद ही खूबसूरत टूरिस्ट प्लेस है, जिसे पृथ्वी पर स्वर्ग के रूप में जाना जाता है। अगर आप ढेर सारी बर्फ़ देखना चाहते हैं या एडवेंचर का मज़ा लेना चाहते हैं तो एक बार श्रीनगर घूमने ज़रूर जाएं। इसके अलावा आप गर्मियों के दौरान शिकारा सवारी और घुड़सवारी जैसी कई गतिविधियों का लुत्फ भी उठा सकते हैं। गुलमर्ग हिल स्टेशन जम्मू कश्मीर समुद्र तल से 2730 मीटर की ऊंचाई पर स्थित गुलमर्ग बर्फ से ढके पहाड़ों, हरे भरे घास के मैदानों, गहरी घाटियों और सदाबहार जंगलों से घिरा हुआ है। भारत के सबसे खूबसूरत राज्य जम्मू कश्मीर के बारामूला जिले में स्थित है औली हिल स्टेशन उत्तराखंड। समुद्र तल से 2800 मीटर की ऊंचाई पर मौजूद औली उत्तराखंड के सबसे पसंदीदा हिल स्टेशनों में से एक है। सेब के बाग, पुराने ओक और देवदार के पेड़ के साथ औली एक लोकप्रिय पहाड़ी शहर है, जहां हिमालय पर स्की रिजॉर्ट भी हैं। पर्यटक यहां स्की करने के लिए सबसे ज़्यादा घूमने आते हैं। स्कीइंग करने के अलावा आप गढ़वाल हिमालय की पहाड़ियों में ट्रैकिंग के लिए भी जा सकते हैं। तो दोस्तों ये थे भारत के सबसे खूबसूरत हिल स्टेशन। तो आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगेगी। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में ऐसे इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।